ESPORTS on the other hand, Shaw is the only player remaining. I8 ki agar baat kiye to guys abhi tak tino players alive hai. So that's a huge thing guys. Abhi tak teen players ko is match mein alive dekhne ko lage team I8 ke. Koi bhi casualties dekhne ko halanki teen players ke sath inka match shuru hua tha. So I guess casualty agar hoti hai to guys inke liye bahut hi zyada dikkat hai. Last few circle pe create hote hue dekhne ko milegi. So let's see what happens next guys. Once again iske sath bahut hi ek shandar nade. Team FS ke magnet ko iske sath fir se kiya chuke hai knockout. C-Vine bahut hi zyada low on health. Magnet ko iske sath finish off karte hue kill kar chuke guys. Confirm reviews ke haath mein bahut hi ek shandar finish off dekhne ko mila. Sixth kill ho chuka hai guys complete. Thoda sa cautious rehte hue dekhne ko milega guys. Nades ka bahut hi shandar istemal. Team FS ke entry ke upar bahut hi shandar M4 ke space knockout karne ki zabardast koshish. Finally knockout kar chuke guys the clutch baba ko bhi bahut hi behtareen tarike se entry ke upar shots and 7th kill kar chuke guys. Confirm 8th kill confirm karne ki definitely koshish rahegi. Last play bache is match guys. C-Vine koshish kar rahe hain jitna ho sake survive karne ki. Smokes ka istemal karte hue apne teammate ko bachane ki koshish. Unfortunately iske sath guys bahut hi shandar M4 ke shots finish off karne ki definitely koshish rahegi. Finally finish off karte hue total 9 kills kar chuke hai guys. Confirm you guys can imagine 4 players ko ye trio ke trio ne finish off kiya guys bahut hi easily. 9 kills ke sath is match mein continue karne ki koshish karenge ye. इसी के साथ देखने को मिलेगा गाइस फाइनली 5th सर्कल हो चुका है गाइस. शुरू जोन का डैमेज डेफिनेटली टीम आईएट के ऊपर भी पड़ते हुए देखने को मिलेगा बट डेफिनेटली जोन की तरफ बढ़ने की कोशिश कर चुके हैं गाइस. शुरू हील अप करने की कोशिश करेंगे इसके बाद 7C की वाइप आउट. यप यप रियान अहमद 7C अर्ली फाइट है ये वाइप आउट होएगा. चलो अनफॉर्चूनेटली इसी के साथ 1 मिनट 3 सेकंड बचे गाइस सर्कल के शुरू होने में. 9 किल्स के साथ टीम आईएट फर्स्ट नॉकआउट देखने को मिला. रिव्यूज हो चुके हैं गाइस कंप्लीटली नॉकआउट. न्यूबी के ऊपर हो चुका है गाइस क्लोज इन. हसन की तरफ से अपने टीममेट को रिवाइव डेफिनेटली किया जाएगा जल्द से जल्द. Newbie on the other hand bahut hi zyada low on health. Close in ho chuka hai guys Hassan ki taraf se ek easy elimination. Ek aur kill karte hue confirm apne teammate ko revive karne ki koshish ho chuki hai guys. Shuru 40 seconds bache hain is jagah pe. So I guess enough time hai is jagah pe team i8 ke paas circle ki taraf rotate karne mein is match mein. But kya is jagah pe team i8 performance dikhayegi we have to wait and see guys. Isi ke sath rotation dena shuru ho chuka hai guys star team i8 ke Hassan aur reviews ki taraf se UZM. Once again guys buggy ka istemal karte hue zone ki taraf badhne ki koshish kar chuke hain. So unfortunately guys zone ka advantage lena bahut hi zyada mushkil nazar aa raha hai is match mein. UZM enter karne mein kamyab to ho chuke hai guys circle ki taraf. Unfortunately Hassan is jagah pe galti kar baithe guys sorry reviews galti kar baithe is match mein guys. Vehicle rotate karne ki koshish mein survive karne ki definitely koshish hai guys. Guys dono ek ka bahut hi shandar istemal. Knockout ho sakte the bahut easily but UZM ke nade se ho chuke hai guys pemba knockout. Last player bache is match mein guys team NY ke. एक और रेड यूजर एंड द फेम आउट गाइस फिनिश ऑफ अमरत इज द ओनली प्लेयर रिमेनिंग गाइस. द नेड और मॉली का इस्तेमाल फाइनली फिनिश ऑफ करते हुए रिव्यूज क्या तो एक और किल कंफर्म. 12 किल्स के साथ डोमिनेशन टीम i8 का कम होते हुए नहीं देखने को मिल रहा है इस मैच में गाइस. डेफिनेटली बेहतरीन एक गन गेम टीम i8 की तरफ से हमें देखने को मिल रहा है इस मैच में गाइस. डेफिनेटली टीम i8 का सपोर्ट जरूर फायदेमंद देखने को मिल रहा है इस मैच में गाइस. आपके सपोर्ट जरूर टीम i8 के ऊपर जा रहे गाइस. नॉकआउट करने की अच्छी कोशिश कर रहे हैं इस मैच रिव्यूज को. नेट का एक बहुत ही शानदार थ्रो हो सकते थे गाइस नॉकआउट रिव्यूज बट फॉर्चुनेटली सर्वाइव करना चाहिए बट अनफॉर्चुनेटली इसके साथ गाइस सर्कल की अगर बात की तो टीम i8 के ऊपर बन चुका है गाइस सर्कल. स्मोक्स का इस्तेमाल करना शुरू हो चुका है गाइस. डेफिनेटली जोन की तरफ बढ़ने की कोशिश करेंगे शुरू इसके साथ टीम i8 के प्लेयर्स. फाइनली एक नेट का थ्रो देखने को मिला इस मैच में जो कि दैट वाज अ स्मोक एक्चुअली इफ आई एम नॉट रॉन्ग. या स्मोक का इस्तेमाल करते हुए गाइस विजन ब्लॉक करने की कोशिश हो चुकी है गाइस दोनों ही टीम्स की तरफ से. शुरू नेट का एक बहुत ही शानदार थ्रो फॉर्चुनेटली नॉकआउट नहीं कर पाए. अमरा ऑन द अदर हैंड टीम असील 9 के जोन के बाहर ही बैटल करने की कोशिश कर रहे हैं जो कि इनके लिए फिट मैच इम्पॉसिबल ही बनेगा. बट चलिए गाइस अगर दोनों टीम्स के बीच में जल्द से जल्द फाइट होती है तो गाइस आज गाइस टीम i8 इजी फिनिश ऑफ जरूर कर देगी जगह गाइस टीम सॉल्टी स्क्वाड के प्लेयर्स को. i8 विल विन. लेट्स सी गाइस आप लोगों का सपोर्ट जरूर बनना चाहिए ऐसे ही. इसी के साथ अनफॉर्चुनेटली प्रतीक के हाथों हो चुके गाइस यूजर एंड नॉकआउट. अपने टीममेट को जरूर जरूर रिवाइव करने की कोशिश है कि रिव्यूज इसी के साथ कर चुके गाइस मुझे हसन के साथ नॉकआउट. दो दो प्लेयर्स बैक टू बैक फाइनली लास्ट प्लेयर को फिनिश ऑफ करते हुए इसी के साथ टीम i8 कर चुके हैं 17 किल्स कंफर्म. लास्ट प्लेयर बचे टीम सी लाइव के अमरा. आई डोंट थिंक सो क्लोज इन करने की कोशिश करेंगे जोन की तरफ बिकॉज ही नोज कि इस जगह पे जीतना प्रीटी मच इंपॉसिबल बन चुका है. बट इसी के साथ
देखने को मिल रहा है गाइस लास्ट 3 फर्स्ट एड किट्स के साथ जोन की तरफ बढ़ने की कोशिश शुरू कर चुके हैं गाइस। अमरा जोन के बाहर हील बैटल करने की कोशिश कर रहे हैं अभी तक 4 किल्स के साथ फॉर्चूनेटली अपने टीम को सेकंड पोजीशन पे लेने में कामयाब हुए। पर श्योरली गाइस हसन रिव्यूज और यूजर एम फाइनली इसी के साथ एक हम का हेडशॉट एंड 18 किल्स के साथ इस मैच को जीतते हुए बहुत ही बेहतरीन एक डोमिनेशन टीम I8 की तरफ से। क्या ही सपोर्ट आप लोगों की तरफ से देखने को मिला है। सपोर्ट की वजह से गाइस आई थिंक टीम I8 को एक जीतने का सहारा मिला। वंस अगेन गाइस कंटिन्यू करते हुए देखने को मिलेंगे गाइस बहुत ही एक बेहतरीन मैच चलते हुए देखने को मिल रहा है इस मैच में। टीम इन्फिनिटी ऑन द अदर हैंड कर चुके हैं गाइस क्लोज इन हो चुके हैं गाइस नॉकआउट टीम I8 के हाथों। टीम I8 मानो कुछ मैचेस से डोमिनेट करते हुए नजर आ रही है गाइस हर एक टीम को जो उनके सामने आते हुए नजर आ रही है। सो गाइस इन्फिनिटी के भी वाइट 7 के इज द ओनली प्लेयर रिमेनिंग अपने टीममेट स्नीक्स की तरफ बढ़ने की कोशिश करेंगे। रिवाइवल पॉसिबल होगा कि नहीं वो भी देखने वाली बात रहेगी। इसी गाइस के साथ रिवाइव देना हो चुका है गाइस शुरू स्नीक्स को। लियोस स्काउट करने की कोशिश कर रहे प्लेयर्स को सामने टीम I8 की तरफ से। डेफिनेटली स्काउट करने के बाद अपने टीममेट को जरूर इन्फॉर्मेशन देने की कोशिश रहेगी बट बहुत ज्यादा कॉशियस रह के खेलना पड़ेगा। इसी गाइस टीम इन्फिनिटी के प्लेयर्स स्नीक्स फाइनली रिवाइव हो चुके हैं गाइस। रिवाइवल देने के बाद सीधा हील अप करने की कोशिश कर रहे हैं गाइस बहुत ही शानदार नेट का थ्रो स्नीक्स हो चुके हैं फिर से बहुत ज्यादा लो ऑन हेल्थ। सिचुएशन इज नॉट लुकिंग गुड गाइस वैसे इसी के साथ अनफॉर्चुनेटली टीम इन्फिनिटी के लिए और वाइट टूर हो चुके गाइस नॉकआउट एकम का स्प्रे रिव्यूज को नॉकआउट तो करने में कामयाब हुए बट अनफॉर्चुनेटली क्रिप्टो की तरफ से एक बहुत ही शानदार बैक अपने दोनों प्लेयर्स को बचाने में कामयाब। इसी के साथ 6 किल्स करते हुए टीम I8 कंफर्म इस मैच में डोमिनेट डेफिनेटली करने की कोशिश कर रहे हैं। हम लोग लाते रहते हैं गाइस 300 लाइक तो कॉमन बनता ही है। इसी के साथ बद्रेव मशीन और इवल आई जोन की तरफ बढ़ने की कोशिश कर चुके हैं शुरू। I8 की बात की जाए तो गाइस अभी तक 9 किल्स के साथ जोन का एक बहुत ही शानदार एडवांटेज इनको मिल चुका है। Surely, तजरियाम अनमान अनाम एक्चुअली सॉरी फॉर दैट बच्चे इसके साथ फिनिश ऑफ किया चुका है गाइस नेंजोरे को एक और किल कर चुके हैं गाइस कंफर्म 10 किल्स के साथ दोनों ही टीम सीन जरा दीजिए सम और टीम I8 इस मैच में कंटिन्यू करने की कोशिश। अमरा के ऊपर बहुत ही शानदार M4 के शॉट्स नॉकआउट करने में फाइनली कामयाब हो चुके हैं। स्क्रिप्टो को इसी कर दिया गाइस नॉकआउट फेकल एक्सप्लोजन से अमरा को फिनिश ऑफ करने की कोशिश बढ़ाएगा जोन के डैमेज से इजीली हो जाएंगे फिनिश ऑफ। एक और कैजुअलिटी देखने को मिलेगा टीम सीन लाइन की तरफ से सेनोर इज द ओनली प्लेयर रिमेनिंग कोशिश करेंगे इस मैच में कंटिन्यू करने की। क्रिप्टो को अभी तक रिवाइव नहीं मिला है। जॉनी ऑन द अदर हैंड इज गेटिंग लो ऑन हेल्थ बहुत ही एक शानदार नेट से नॉर को कर दिया जो गाइस फिनिश ऑफ रिव्यूज के साथ 12 किल कर चुके गाइस कंफर्म 7 सीजीएसएम की बात की जाए तो गाइस बची है सिर्फ दो ही टीम्स I8 वर्सेस टीम 7 सीजीएसएम। बद्रेव हो चुके हैं गाइस नॉकआउट रिवाइव करने की कोशिश करेंगे शुरू इसी के गाइस बद्रेव को हील अप करने की कोशिश करेंगे। बद्रेव खुद को जल्द से जल्द अनफॉर्चुनेटली नेट थ्रो करने की कोशिश मशीन हो चुके गाइस नॉकआउट इवल आई लास्ट प्लेयर बद्रेव को कर चुके गाइस रिवाइव बट कैच जगह पे मशीन को बचाना पॉसिबल होगा इनकी तरफ से। इवल आई हो चुके इसके साथ गाइस रिवाइव स्मोक का एक और इस्तेमाल बट चेस इस मैच में बट सर्वाइव करना बहुत पॉसिबल बन चुका है गाइस टीम 7 सीजीएसएम के लिए। लास्ट मैन स्टैंडिंग बद्रेव अलाइव रहने की कोशिश करेंगे। क्रिप्टो को नोटिस किया अनफॉर्चुनेटली M249 देने की कोशिश थी अच्छी बट टीम I8 के नंबर्स एडवांटेज थोड़े ज्यादा ही थे। इसी के साथ 15 किल्स के साथ टीम I8 इस मैच को जीतते हुए देखने को मिली गाइस 10 किल्स के साथ टीम 7 CGFM भी पीछे नहीं थी सेकंड पोजीशन हासिल करने में कामयाब 10 किल्स